तो गाइस तुम लोग देख पा रहे हो नया मोबिल ये अब हम डालेंगे हमारे R15 पे। और ये रहा 7100 10W40। इसका प्राइस है 950। और इसके साथ दो छोटा कैन भी है, वो दिखाते हैं, रुक जाओ। ये रहा पेट्रोल क्लीनर फुल टैंक पे, ये पूरा डालने का है। और एक है, इनको निकल लेते हैं थोड़ा। और एक ये रहा पूरा इंजन ऑयल, उसको निकलने के पहले डालने का है। और 10 मिनट स्टार्ट करके छोड़ दो, उसके बाद पूरा मोबिल निकाल।